दिस इज डॉक्टर अभिषेक तिवारी। मैं आज आपको आईसीयू में एक इंस्ट्रूमेंट होता है उसके बारे में बताने वाला हूँ, इन्फ्यूजन पंप के बारे में बताने वाला हूँ कि ये कैसे ऑपरेट होता है। तो आप देखेंगे कि इसमें जो है एक पावर का बटन है, आपको पावर का बटन प्रेस करना है। मैं आपको बेसिक सेटिंग बताता हूँ जो इमरजेंसी की कंडीशन में आपको आनी चाहिए। आप इसमें देखेंगे कि सबसे पहले आपको अलग अलग मोड दिख रहे हैं। पहले नंबर पे लिखा है रेट, मतलब किस रेट पे आपको जो है पेशेंट को जो भी इन्फ्यूजन लग रहा है किसी भी तरीके का, ठीक है, भले वो नॉर एड्रेनालिन हो या डोबिटामिन हो, तो किस रेट से देना है। तो पहले नंबर पे आपको रेट दिख रहा है, तो सबसे पहले मैं प्रेस कर रहा हूँ रेट। ये मैंने रेट किया, इसमें अब मुझे सेट करना है अगर 5 ml पर आर के हिसाब से। तो मैं फिर से रेट पे 1 लिखा हुआ है, मैंने 1 पे गया और मुझे 5 ml पर आर के हिसाब से करना है। तो 5 आपको दिख रहा होगा यहाँ पर प्रॉपर तरीके से कि 5 ml पर आर के हिसाब से जाएगा। और जैसे ही मैं यहाँ पर स्टार्ट कर पे मेंशन करूंगा, ये चालू हो गया। लेकिन इसमें ये कह रहा है कि सिरिंज ऐड करना है। यहाँ पर जो है सिरिंज ऐड होती है 50 ml की, जिसके थ्रू ये जाता है, इसलिए ये इंडिकेट कर रहा है। हमने अभी नहीं किया है, बस आपको सिखाने के हिसाब से है, इसलिए 5 ml पर आवर के हिसाब से सेटिंग